कभी सोचा है ये अचानक से आने वाले हिकअप्स क्यों होते हैं? हिकअप्स तब होते हैं जब आपका डायफ्राम, जो आपके लंग्स के नीचे एक डोम शेप्ड मसल है, अचानक से कॉन्ट्रैक्ट करता है। ये सडन कॉन्ट्रैक्शन एक क्विक इनटेक ऑफ एयर कॉज करता है, जो फिर आपके वोकल कॉर्ड्स से अब्रप्टली रुक जाता है, क्रिएटिंग दैट कैरेक्टरिस्टिक हिक साउंड। हिकअप्स के कुछ कॉमन ट्रिगर्स हैं: जल्दी जल्दी खाना या पीना, कार्बोनेटेड बेवरेजेस कंज्यूम करना, या इवन टेम्परेचर का सडन चेंज इन्हें स्टार्ट कर सकता है। लेकिन असली वजह क्या है? ये आपके वेगस और फ्रेनिक नर्व्स से रिलेटेड है, जो डायफ्राम को सिग्नल्स भेजते हैं। कभी कभी ये नर्व्स इरिटेट हो जाती हैं, कॉजिंग द डायफ्राम तो स्पैजम। ज्यादातर हिकअप्स हार्मलेस होते हैं और खुद ही चले जाते हैं। सिंपल रेमेडीज जैसे अपनी सांस रोकना, पानी पीना या एक चम्मच चीनी लेना नर्व सिग्नल्स को इंटरप्ट कर सकता है,